नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है स्पर्श उपचार के हमारे YouTube चैनल में। जैसा कि आप देख रहे हैं सामने ये जो सिरप पड़ा हुआ है, ये एक होम्योपैथिक सिरप है। इसका नाम है कोएक्स सिरप। ये हर तरीके की कफ को दूर करता है, चाहे आपको अस्थमैटिक कफ हो या फिर आपको ब्रोंकाइटिस की कफ हो या फिर आपको वैसे ही कफ जनरेट होती हो। कई बार होता है एसिडिटी के कारण भी बहुत ज़्यादा, जैसे गर्ट की समस्या होती है तो भी कफ बहुत जनरेट होता है। चेस्ट में अपर पार्ट में जो कफ होती है, बेसिकली उसको हटाने के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। इसको यूज़ करके देखिए। इसमें देखिए आप देखेंगे भी लिखा हुआ फॉर ऑल टाइप्स ऑफ कफ। तो ये बहुत अच्छा सिरप है, होम्योपैथिक सिरप है, डॉक्टर भार्गवा का है। इसको यूज़ करके देखिए, डेफिनेटली फर्क पड़ेगा किसी भी तरीके की कफ की समस्या। और बिल्कुल सेफ सिरप है क्योंकि होम्योपैथिक सिरप है। तो कोशिश करिए एक्यूप्रेशर और होम्योपैथी को ही ज्यादा से ज्यादा अपनाने की।